Good morning, dear students. Dear students, today we are going to learn the phonics of alphabets. Means today we are going to learn the specific pronunciation of alphabets. Dear students, right now I am sure you all are thinking that, ma'am, this is very boring because since last 2 or 3 years we are learning the same things ABCD वगैरह वगैरह, है ना? यही तो सोच रहे हैं आप. But no, dear students, your reading is basically based on the alphabets, the sound of alphabets. तो आप मेरे साथ स्टार्ट हो जाइए कि कैसे हम लोग इसकी साउंड प्रोड्यूस करते हैं. लेट्स स्टार्ट. दिस इज ए. आपने से क्या पढ़ा है? ए. ए फॉर एप्पल. ध्यान से सुनिएगा. ए फॉर एप्पल. ए फॉर आंट. ए फॉर एंट. मीन्स इन दोनों में ए का प्रोनाउंसिएशन आ रहा है अ. ए अ एप्पल, ए अ आंट. कहीं ना कहीं पे ये जो ए है वो ए और आ का मिक्स साउंड प्रोड्यूस कर रहा है. ध्यान से सुनिएगा. ए अ आंट. बी ब बैट. बी ब बॉल. सी क कैट. सी क कप. डी ड डॉग. डी ड डॉट्स. E a egg. E a egg. E a elephant. F for frog. F for frog. F for fish. G g goat. G g grass. H her hand. H her hand. H her hat. I e ink pot. I e ink pot. I e insect. I e insect. J j juice. J j jar. K ka kite. K ka kite. K ka king. K ka king. K ka kite. L lamp. L leaf. M man. M monkey. N neck. N nose. O ocean. O oar. P plum. P parrot. Q queen. Q queen. Q quail. Listen carefully. Q quail. R rope. R rat. S sun. S sunflower. T tap. T tub. U listen carefully. U uncle. U umbrella. बेसिकली यू अ से ही स्टार्ट होगा. यू को यू नहीं, यू को अम्ब्रेला. अम्ब्रेला. वी violin. V wallet. W well.
W व water. X box. अब यहाँ पर आपने एक्समस ट्री पढ़ा हुआ है, वो भी गलत नहीं है. एक्सरे पढ़ा हुआ है, वो भी रॉन्ग नहीं है. ध्यान से देखिएगा. बॉक्स, बॉक्स में एक्स में बहुत ज़्यादा फोर्स होता है, मतलब फोकस के साथ एक्स को बोला जाता है. तो एक्स बॉक्स. एक्स फॉक्स. Y yacht. Y yellow. Z zoo. अब जेड को मैंने जेड के साथ जू बोल दिया है. ध्यान से सुनिएगा. जेड ज जू और जेड ज जीब्रा. जेड जी जीब्रा. ये देखिए, जेड जी जीब्रा. अब आप चाहें तो आज की टाइम पे आप जो ये जेड को जेड बोलते हुए चल रहे हैं बेटा, मैंने सारे साउंड्स एक साथ यूज़ किए इसमें. जेड के साथ साथ इसको हम लोग जी करके भी प्रोनाउंस कर रहे हैं. तो जेड जी जीब्रा, मतलब जेड को आप जी की तरह पढ़ेंगे. जेड जी जीब्रा. और यहाँ पे जेड जी जू. जेड जी जू. आई होप आपको ये सब प्रोनाउंसिएशन इसके समझ में आ गए हैं. तो चलिए स्टूडेंट्स, इसकी आप प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा बेटा. इंग्लिश में बहुत सारे अल्फ़ाबेट्स जो होते हैं वो मिसकंसेप्शंस भी होते हैं आप लोगों के, लेकिन आप लोग क्या करेंगे, ऐसे ही प्रैक्टिस उस पर करते रहेंगे. चलिए आज के लिए इतना ही. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू बेटा. बाय बाय.